हाय दोस्तों, आइए आपके लिए दिखाते हैं किस तरीके से हम मदरबोर्ड के लिए रिपेयर करते हैं। ये हमारा माइक्रोटेक का RM CPU है और इसके लिए किस तरीके से दोबारा से रीसोल्ड किया जा रहा है। और CPU के लिए दोबारा से रीसोल्ड करने के बाद में जब लगाएंगे तो ये 100% वर्क करेगा, 100% काम करता है और आपका सेट डेड नहीं रहेगा और आपका सेट बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इसी तरीके की वीडियो और देखने के लिए आप हमारे लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हम आपके लिए ऐसी और वीडियो आगे भी देते रहेंगे। मिलते हैं।